وجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من تبعني فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. صدق الله العظيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا سندنا وحبيبنا وحبيب ربنا وطبيبنا وطبيب قلوبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه بارك وسلم وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا.
هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأحوال مقتحم يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك من زانت به العصور أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين توفیق الہی اپنے محبوب مرشد پاک کی برکت سے جمعے کی اثر کی اس نشست میں حکیم الامت مجدد الملت حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کی جزاء الاعمال کا درس چل رہا ہے. اس کتاب کا جو دوسرا حصہ ہے نیکیوں کے دنیا میں فوائد پر بات چل رہی ہے کہ نیکی کرنے کا انسان کو دنیا میں کیا فائدہ اور کیا نفع ہوتا ہے. گزشتہ دو جمعے سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی کچھ دعائیں جو یہاں پر نقل کی, عافیت کی دعا ہے. پھر اس کی گزشتہ جمعے تھی کہ غم سے, حزن سے, سستی کاہلی سے, بخل اور بزدلی سے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے پناہ مانگی, دین سے, قرض سے پناہ مانگی, لوگوں کے غلبے سے پناہ مانگی. اور اس کی وجہ آپ نے یہ بیان فرمائی کہ ایک صحابی حاضر ہوئے اور عرض کیا کہ مجھے تو فکروں نے اور قرض نے گھیر لیا. تو آپ نے فرمایا کہ میں تجھے ایک دعا تعلیم کرتا ہوں, بس صبح و شام تو یہ کلمات کہا کر, اللہم انی اعوذ بک من الہم والحزن واعوذ بک من العجز والکسل واعوذ بک من البخل والجبن وَأَعُوذُ بِكَ مِنْ غَلَبَةِ الدَّيْنِ وَقَهْرِ الرِّجَالِ کہ صبح و شام یہ دعا کیا کر, اللہ افکار سے بھی نجات دے گا اور اللہ قرض سے بھی نجات دے گا. صحابی کہتے ہیں کہ میں نے اس کا معمول بنایا اور کچھ دنوں میں اللہ نے میرے سارے غم اور فکریں بھی دور کر دیں اور میرا قرض بھی ادا ہو گیا. تو جو تعلیمات, جو دعائیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلیم فرمائی ہیں, اس کے اندر ایک خاص اثر اور تاثیر ہے. لیکن شرط اگر سچے یقین کے ساتھ آدمی ان دعاؤں کو اپنا معمول بنا لے تو اس کے بے شمار فوائد ہیں. اسی طرح سے اس دنیا کی زندگی میں انسان کو بہت سے خطرات اور بہت سے اندیشے لگے ہوئے ہیں. ہر آدمی یہ چاہتا ہے کہ انسانوں کے شر سے بھی بچا رہے, جنات کے شر سے بھی بچا رہے, کسی بد ناظر کی نظر بد سے بھی بچا رہے. تو بہت قسم کے شرور ہیں, انسان یہ چاہتا ہے کہ ان شرور سے, فتن سے اس کی حفاظت ہو جائے. اور اس کا ذریعہ بھی یہی ہے کہ جو استعاذے کی دعائیں ہیں جس میں اللہ تعالیٰ سے پناہ مانگی گئی ہے, ان استعاذہ کی دعاؤں کو اپنا معمول بنا لے.
क्योंकि हिफाजत करने वाली अगर कोई जात है तो वह अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात है। और जब आदमी अल्लाह ताला से हिफाजत को तलब करता है तो फिर अल्लाह की हिफाजत के हिसार में आ जाता है, और जिसकी अल्लाह ताला हिफाजत फरमाता है तो फिर उसे कोई तकलीफ शानी फिर उसे नहीं पहुंचा सकता। आज होता यह है कि अगर कोई मुश्किल या परेशानी पेश आती है तो हम मसनून आमाल और मसनून अजकार का तो वसीला नहीं लेते, उसकी आदत और मामूल को नहीं अपनाते, बल्कि गैरुल्लाह के दरवाजे पर जाके मदद मांगते हैं। आप देख लें कि वो मुश्किल में है, परेशानी में है, तो मजारों पे चला जाता है, मजारों पे जाके मन्नतें मानता है, देगे चढ़ाता है, मिठाइयां बांटता है, या किसी ऐसे आमिलों के पास चला जाता है कि और यकीन होता है कि ये आमिल मेरी मुश्किल को दूर कर देगा, या ऐसे लोगों के पास चला जाता है कि जो तकदीर का हाल बताने वाले, फाल खुलवाने के लिए, जैसे खुद अपनी तकदीर का हाल मालूम ना हुआ वो लोगों की तकदीर का हाल बयान करता है और कहां सड़क और फुटपाथ पे बैठ के करता है। लेकिन एक ऐसी अकल मस्त हो जाती है कि इंसान ये नहीं सोचता कि हाजत रवा, मुश्किल कुशा, शाफी मुतलक अगर कोई जात है तो अल्लाह की जात है। अगर कोई मुश्किल और परेशानी अगर पेश आई है, मिन जानी बिल्ला है, और अल्लाह ही उस परेशानी और मुश्किल से निकालने वाला है, तो अल्लाह का सहारा तो पकड़ना चाहिए, लेकिन गैरुल्लाह के दर पे जाने से बचना चाहिए। आज होता यह है कि अल्लाह की तरफ तो रुजू नहीं करते लेकिन गैरुल्लाह के दर पे जाते हैं। यही वजह है कि गैरुल्लाह के दर पर जाने से परेशानी घटती नहीं है बल्कि बढ़ती है, जिंदगी का सुकून इत्मीनान चला जाता है, रुखसत हो जाता है, परेशानियां घटने की बजाय बढ़ना शुरू हो जाती हैं, वक्त का भी नुकसान, पैसे का भी नुकसान और परेशानियों का हुजूम इंसान को घेरे लेता है। जैसे हदीस में आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब तुम्हें कोई परेशानी पेश आए तो दो रकअत सलातुल हाजत पढ़ो, अल्लाह के सामने खड़े हो जाओ। और अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भी आदत मुबारक थी कि जब कोई मुश्किल पेश आती, कोई परेशानी पेश आती, कोई तेज हवाएं भी चलती, आप अल्लाह के सामने नमाज की नियत बांधकर खड़े हो जाते। तो ये सलातुल हाजत की जो तालीम है किसने दी? हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, कि सलातुल हाजत पढ़कर अल्लाह से दुआ करो। अल्लाह के सामने अपनी मुश्किल को अल्लाह के सामने पेश करता है, इंसान तजर्बा करके देख ले कि उसका सारा बोझ हल्का हो जाता है। जैसे डॉक्टर के पास जब मरीज जाता है और मरीज जब डॉक्टर के पास जाकर अपने मर्ज की कैफियत को बयान करता है तो आधी बीमारी का बोझ तो उसका ऐसे ही हल्का होता है, यानी एक सुकून आता है कि सही जगह पर पहुंच गया और सही जगह पर मैंने अपनी मुश्किल को पेश कर दिया, अब बाकी ये दवा देगा, अल्लाह शिफा दे देगा। तो इसी तरह जब बंदे को मुश्किल और परेशानी पेश आए तो मखलूक के सामने रोना ना रोए। आज होता क्या है कि लोग मखलूक के सामने रोना शुरू कर देते हैं। खवातीन की भी आदत होती है कि छोटी छोटी बातें, मामूली मामूली बातें, लेकिन उसे क्या है कि दूसरी खवातीन के सामने, रिश्तेदारों के सामने, पड़ोस वालों के सामने उन बातों को बयान किया जाता है कि जी ये मुश्किल, ये ऐसी परेशानी, शोहर ऐसा, फला ऐसा, फला ऐसा, तो इससे क्या परेशानी दूर होगी? भाई अगर परेशानी कोई है तो परेशानी का हल तो अल्लाह से रुजू करने में है। किसी इंसान से कोई मुश्किल पेश आ रही है तो दिल तो अल्लाह के कब्जे में है, अल्लाह से मांगना चाहिए। और सबसे बड़ी चीज जो है वो इंसान के अच्छे अखलाक होते हैं, कि अच्छे अखलाक से इंसान दूसरों के दिलों को जीता करता है, नरमी के साथ दिलों को जीता करता है। ये नहीं होता कि किसी की जानने से तकलीफ पेश आई और उस पर जबान दराजी शुरू हो जाए तो जाहिर है कि बात तो बढ़ जाती है। नरमी और अखलाक के साथ इंसान दूसरों के दिलों को जीत लेता है, और यही हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम है।
اور جہاں جو انسان کے اختیار میں ہو, جن کاموں میں اس کا اختیار ہو وہاں اپنے اختیار کو بھی استعمال کرنا چاہیے, اور باقی کے لیے اللہ سے دعا کرنی چاہیے. اب اپنے اختیار کو بھی استعمال نہ کرے, انسان اپنی عادات کو نہ بدلے, اپنی گفتار کو نہ بدلے, اپنے مزاج اور طبیعت کو نہ بدلے, غصے سے پیش آئے تو پھر ظاہر ہے کہ پریشانیاں تو بڑھیں گی, پریشانی کہاں گھٹیں گی, اور اللہ سے بھی رجوع نہ کرے. جبکہ اللہ سے رجوع کرنے کا فائدہ یہ ہے کہ انسان کے اندر کے جو جذبات ہیں, تیزی ہے, وہ ساری چیزیں اللہ سے رجوع کرنے میں اعتدال پر آ جاتی ہیں. اعتدال پر آپ انسان تجربہ کر کے دیکھ لے. تو اس لیے دنیا کی زندگی میں مشکلات پریشانیاں پیش آتی ہیں. اسی طرح سے ایک دعا ہے جو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلیم فرمائی, اور یہ دعا ایسی ہے کہ جو سحر وغیرہ کے اثر سے محفوظ رکھتی ہے. سحر کہتے ہیں جادو. اب وہ سحر جنات کی طرف سے بھی ہوتا ہے, وہ سحر انسانوں کی طرف سے بھی ہوتا ہے, اور اکثر اس کا جو سبب ہوتا ہے وہ حسد ہوتا ہے. جیسے یہود کو حسد تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے, تو یہود نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر سحر کیا, جادو کیا, اور پھر اللہ تعالیٰ نے آپ کو بذریعہ وحی بتایا کہ ایک کنویں میں کنگھی پر بالوں کی گرہ لگا کر آپ پر جادو کیا گیا تھا. اور اللہ نے دو صورتیں بھی نازل فرمائی معوذتین کی, کہ جب اس کنگھی کو نکالا گیا اور یہ آیتیں اس کی پڑھی گئیں, اس کی گرہیں کھلتی چلی گئیں اور جادو کا اثر ختم ہو گیا. تو معوذتین قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس, اس کے اندر بھی یہ تاثیر ہے کہ یہ بھی ہر قسم کے شر سے انسان کی حفاظت کا ذریعہ بن جاتی ہے, وسیلہ بن جاتی ہے. آدمی اس کو اپنے معمول میں رکھے, رات کو سونے سے پہلے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت مبارکہ تھی کہ آپ سورہ اخلاص, سورہ فلق اور سورۃ الناس تین مرتبہ پڑھا کرتے تھے. ایک مرتبہ پڑھ کر ہاتھوں پر دم فرماتے, پھر اسے جہاں جہاں ہاتھ پھیر لیتے, پھر دوبارہ اسی طرح فرماتے, پھر تیسری مرتبہ اسی طرح سورہ اخلاص, قل ھو اللہ, قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس. یہ تین صورت حدیث میں آتی ہے کہ آپ اسے رات کو سونے سے پہلے پڑھا کرتے تھے. اب آج بھی اس میں یہ تاثیر ہے کہ اگر آپ سونے سے پہلے پڑھ لے اور دم کر کے سوئے تو بہت سی چیزوں سے, ایک تو سحر سے بچا رہتا ہے, پھر بے خوابی سے بچتا ہے اور برے خوابوں سے بچتا ہے. تو یہ جو دعا ہے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلیم فرمائی کہ یہ جادو سے, سحر سے حفاظت میں اثر رکھتی ہے اور اس سے محفوظ کرتی ہے. حضرت کعب احبار رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں, بڑے درجے کے صحابہ میں سے ہیں, فرماتے ہیں کہ یہ چند کلمات اگر میں نہ کہتا رہتا, یعنی ہمیشہ ان کلمات کو کہنے کا میں نے معمول بنایا, تو یہود مجھے گدھا بنا دیتے. یعنی اتنا وہ جادو کا اثر ہوتا ہے کہ انسان سے گدھا بنا دیتے, اور یہود کا جو جادو ہے یہ بڑا گندا جادو ہے. اور آج بھی دنیا کے اندر یہود نے جادو سکھانے کے ٹریننگ سینٹر بنا رکھے ہیں, اور وہ ان کا مشن کیا ہے؟ ان کا مشن یہ ہے کہ وہ لوگوں کو جادو سکھاتے ہیں, اور جادو سکھا کر کہتے ہیں مسلمانوں پر اس کو آزماؤ. آج بھی ایسا ہے, اور ایک جگہ نہیں دنیا کے بہت سے ممالک کے اندر یہود نے اس قسم کے ٹریننگ سینٹر بنا رکھے ہیں, باقاعدہ کورس کرائے جاتے ہیں, اور جو اس کی سند اور ڈگری حاصل کر لیتا ہے پھر کہتے ہیں کہ جاؤ تجربہ کس پہ کرو, مسلمانوں پہ کرو. اور مسلمان بھی ایسا مسلمان جو نہتا ہو, جس نے جو اعمال اور اوراد اور وظائف کا اہتمام ہی نہ کرتا ہو, تو ظاہر ہے کہ نہتا ہے, دعاؤں کا اہتمام نہ کرتا ہو, کیونکہ دعا بھی تو مومن کا ہتھیار ہے. تو مومن کو ہتھیار سے لیس ہونا چاہیے, یعنی اوراد و وظائف اس کا معمول ہونا چاہیے, دعا اس کا معمول ہونا چاہیے. یہ مومن کے ہتھیار ہیں, اس سے لیس رکھنا چاہیے. اور ظاہر ہے کہ جب کوئی آدمی مسلح ہوتا ہے تو دشمن اس کے پاس آنے سے گھبراتا ہے,
वो डरता है कि इसके हाथ में असला है, इसके पास जाएगा तो ये तो हमें मार देगा। तो इसी तरह से जब आदमी औराद और वज़ाइफ का एहतमाम करता है तो उसके गिर्द एक हिसार हिफाजत का कायम हो जाता है, और वो हिफाजत का हिसार ऐसा होता है कि फिर कोई भी गैर उसके पास आने से परेशान होता है, डरता है, दूर भागता है, चाहे जिन्नात हो या कोई भी हो। अरे भाई, लोग जिन्नात से डरते हैं, जिन्नात तो खुद इंसान से डरते हैं, लेकिन वो हमारी कुछ कोताहियां ऐसी होती है कि जिन्नात इंसान पर कब्जा करता है या उसके जिस्म में दाखिल होता है। और उसमें से एक बहुत बड़ी जो कोताही है कि हदीस में तो ये आता है कि जब बैतुल खला जाओ तो सर ढांक के जाओ और दुआ पढ़ के जाओ, क्योंकि वहां पे जिन्नात, शरीर जिन्नात वहां पर है। अल्लाहुम्मा इन्नी आऊज़ु बिका मिनल खुबूसी वल खबाइस, और उससे पहले पढ़ो बिस्मिल्लाह, और जब बिस्मिल्लाह पढ़ के आदमी जाता है, दुआ पढ़ के जाता है, तो फिर इन शयातीन को, क्योंकि वो नापाक जगह है ना, नजिस, उन नजिस जगहों पर ये शयातीन होते हैं। तो जब बिस्मिल्लाह पढ़कर, दुआ पढ़कर जब जाएगा तो फिर शयातीन के शर से बचा रहेगा, उनसे हिफाजत रहेगी, और बिस्मिल्लाह की बरकत यह होगी कि उनका इसका सतर उन्हें नजर नहीं आएगा। वरना यहां तक आता है कि वो तो शर्मगाहों से खेलते हैं, शरीर होते हैं, लेकिन आज कैफियत क्या है कि खवातीन घरों के अंदर अच्छी भली खवातीन सर ढांप कर बैठी है, लेकिन खला जाना है तो वो सर का दुपट्टा उतार कर बाहर फेंका और चली गई, जैसे को खाला जी का घर है के बगैर दुपट्टे के चली गई। अरे भाई, वहां तो शैतीन है, वहां तो ज्यादा जरूरत इस बात की है कि, और अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि सर ढांक कर जाओ, और औरान है, सर है, वो सतर में दाखिल है, तो सतर खुला हुआ लेकर वहां नापाक जगह पर जाना, तो जाहिर है कि शैतीन मुसल्लत नहीं होंगे तो क्या होगा। और शैतीन का काम क्या है? शैतीन का काम है इंसानों को अजियत और तकलीफ पहुंचाना, इंसानों के दरमियान इख्तिलाफ डालना, फूट डालना, और जहां पर शयातीन होते हैं वहां पे बेबरकती होती है। इसी तरह से घरों के अंदर ये जो गाना बाजा मौसीकी म्यूजिक, ये जो लानत है, आज लोग इसे पसंद करते हैं कि ड्रामे हैं, फिल्में हैं, सारा दिन ये चल रहे हैं घर के अंदर, तो ये शयातीन की गिजा है। मौसीकी किसकी गिजा है? शयातीन की गिजा है। अल्लाह का जो जिक्र है, तिलावत है, फरिश्तों की गिजा है। जहां पर जिक्र तिलावत होता है फरिश्तों का नुजूल होता है, और जहां पर ये गाना बाजा मौसीकी होती है वहां पर शयातीन होते हैं। फिर घर में बेबरकती होती है, इख्तलाफ, लड़ाई, झगड़ा, जिंदगी बेसुकून, परेशानी। तो इसलिए इन चीजों से हिफाजत करनी चाहिए ताकि शयातीन को घर में दाखिल होने का रास्ता ना मिले। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहां तक फरमाया कि जब आदमी बिस्मिल्लाह पढ़ के खाना खाता है, अल्लाह का नाम लेकर खाना खाता है, तो शैतान वहां से भाग जाता है। शैतान कहता है ये खाना मैं नहीं खा सकता, और अगर अल्लाह का नाम नहीं लेता शैतान उस खाने में शरीक हो जाता है। अब जब शैतान उस खाने में शरीक हो गया तो जाहिर है बरकत कहां से होगी? उस खाने का नूर इंसान को कैसे हासिल होगा कि जिस खाने में शैतान उसका शरीक रहा? कोई कहे हमें तो शैतान नजर नहीं आता, कैसे शरीक हो जाता है? तो चाहे हमें नजर आए या ना आए, लेकिन हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो आपने फरमाया, वो सच है, तो उस खाने में कैसे बरकत होगी? लेकिन लोग खाना खाते हैं, खवातीन है, खाना खाती है, लेकिन कभी ये नहीं कि अल्लाह का नाम लेकर खाना शुरू करें, बिस्मिल्लाह पढ़ के खाना खाएं, खाना खाकर अल्हम्दुलिल्लाह कहें, अल्लाह का शुक्र अदा करें। और जब खुद ये आदत नहीं है अल्लाह का नाम लेकर खाने की, तो फिर बच्चों को आदत कैसे आएगी? कौन सिखाएगा? भाई, बड़ों के अंदर जब आदत होगी तो बच्चों के अंदर भी मुंतकिल होगी, और जब बड़ों के अंदर ये आदत नहीं है तो बच्चों की तरबियत कौन करेगा? आज तो रोना इस बात का है कि आज जब मां की तरबियत नहीं है तो औलाद की तरबियत कौन करेगा, जबकि मां की गोद औलाद की सबसे पहली तरबियत गाह है। लेकिन मां तो खुद सीखने के लिए कुछ तैयार नहीं है। आज की मां को मोबाइल फोन से फुर्सत नहीं है, हर वक्त उसके हाथ में बस मोबाइल है, बस उसे, और ज्यादा बच्चे ने परेशान किया तो उसे भी कार्टून लगा कर दे दिए, बस बच्चे को भी मसरूफ कर दिया। ये नहीं मालूम कि इसके नुकसानात कितने हैं, कितने इसके नुकसानात हैं। अमेरिका में सिलिकॉन वैली
कि जहां से सारी दुनिया का निजाम चलाया जाता है आईटी का, और आईटी माहिरीन सारी दुनिया के बड़े, पूरी दुनिया की क्रीम वहां पर बैठी है। वो कहते हैं हमारे यहां 12 साल की उम्र तक बच्चे को मोबाइल नहीं दिया जाता, 12 साल की उम्र तक मोबाइल नहीं देते बच्चे को। क्या काम है इसका? इसकी सलाहियतों को खा जाएगा, इसकी सलाहियतों को जंग लग जाएगी, फिर ये किसी और मकसद का नहीं रहेगा। यानी 12 साल तक उसकी ज़हनी नश्व नुमा का एक उरूज होता है, और उस वक्त में उसके अंदर वो चीजें अगर भर गई, वो कार्टून का देखना, वो चीजों का देखना, तो फिर जाहिर है कि बनेगा क्या उस बच्चे का। तो इसलिए ऐसी चीजों से बचना चाहिए। आज ये चीजें बढ़ती चली जा रही है, घंटों बच्चे बैठे हैं क्या जी कार्टून देख रहे हैं, वो कार्टून देख देख कर कार्टून ही बन रहे हैं। फिर बच्चा कैसे सही बच्चा बनेगा जो मार धाड़ जो देख रहा है, तो फिर वही चीजें वो सीखेगा, और फिर ऐसे बच्चों के अंदर वो चीज पैदा हो जाती है। ऐसा बच्चा पढ़ने में कमजोर, बोलने में कमजोर, मेल मुलाकात के अंदर कमजोर, और ये रिसर्च के तहत ये बातें आई हैं, इस पर रिसर्च हुई है, उसके सारे स्किल्स कमजोर हो जाते हैं, लिसनिंग, रीडिंग, राइटिंग, सारी चीजें खत्म। वो कंप्यूटर के सामने तो घंटों बैठा रहेगा, लेकिन आपके साथ 10 मिनट बैठ के बात नहीं कर सकता, सारी चीजें तबाह हो गई। तो क्यों अपनी नस्लों के मुस्तकबिल को तबाह किया जा रहा है? तो यहां पर ये दुआ जो तालीम फरमाई, हजरत काब अहबार फरमाते हैं कि ये चंद कलिमात अगर मैं ना कहता तो यहूद मुझे गदा बना देते। किसी ने पूछा कि वो कलिमात क्या है, उन्होंने फरमाया कि वो कलिमात ये है, आऊज़ु बिवजहिल अज़ीम, आऊज़ु बिवजहिल अज़ीम अल्लज़ी लैसा शैउन अअज़मु मिन, वबी कलिमातिल्लाहि तामातिल्लज़ी ला युजाबिज़ुहुन बिर्रुन वला फाजिरुन, वबी अस्माइल्लाहिल हुस्ना मा अलिमतु मिनहा वमा लम अअलम मिन शर्र मा खलक विज़रा व बिर्रा। तो ये वो कलिमात है कि जिसकी बरकत से अल्लाह ताला जादू से, सहर से हिफाजत फरमाता है, और इसके अलावा जितनी भी इस्तेआज़े की दुआएं हैं, उन इस्तेआज़े की दुआओं को अपने मामूल के अंदर रखना चाहिए कि जिसमें अल्लाह ताला से पनाह मांगी गई है। और जब आदमी अल्लाह ताला से पनाह मांगता है तो अल्लाह ताला की हिफाजत में आ जाता है, एक हिफाजत का हिसार कायम हो जाता है, जैसे आयतल कुर्सी है। अब आयतल कुर्सी इसे अपने मामूल के अंदर रखना चाहिए, और कोशिश ये करनी चाहिए कि हर नमाज के बाद एक मरतबा आयतल कुर्सी पढ़ ले, और चारों कुल पढ़कर अपने ऊपर अगर आदमी दम कर ले तो बहुत सी शुरूर से, फितन से इंसान की हिफाजत रहती है, और बहुत सी खराबियों से ये बचा रहता है। इसी तरह से सूरह यासीन का मामूल है कि जब सुबह के वक्त सूरह यासीन पढ़ लेता है, अल्लाह सारे दिन के कामों का जिम्मा ले लेता है, सारे दिन के काम इसके आसान हो जाते हैं। तो अल्लाह के जिक्र की आदत होनी चाहिए, फिर उस जिक्र की जो बरकात है, उस जिक्र की बरकात का एक ऐसा हिसार होता है कि जो हमें तो नजर नहीं आता लेकिन वो हमारे साथ साथ होता है, नेकी और ताअत का हिसार। जैसे ठंडा पानी जब गिलास के अंदर डाला जाता है तो बाहर से पसीना आ जाता है, इसी तरह से नेकी के जो असरात हैं, जिक्र के जो असरात हैं, चाहे वो हमें नजर नहीं आते लेकिन वो असरात मौजूद होते हैं, और वो चाहे हमें नजर ना आए लेकिन दूसरी मखलूकात हैं, फिर वो मखलूकात उससे दूर भागती हैं, फिर वो उससे बचती हैं। लेकिन जहां पर फिस्को फजूर हो, नाफरमानी हो, गुनाह हो, जिक्र अस्कार ना हो, और उसके बजाय घरों के अंदर वो घर कम और सिनेमा ज्यादा हो, वहां पे फिल्में और ड्रामे हो, म्यूजिक और मौसीकी हो, तो फिर शयातीन के लिए वो जमीन जो है बड़ी हमवार होती है, फिर उस जमीन पर उनका हमला, उनका कब्जा बहुत आसान होता है, फिर ऐसे घर शयातीन के ठिकाने बन जाते हैं। तो इसलिए अपने घरों को अल्लाह के जिक्र से आबाद करना चाहिए। और पहले भी मैं ये बात अर्ज कर रहा था कि हकीमुल उम्मत हजरत थानवी रहमतुल्लाह अलैह ने मुनाजात मकबूल की शक्ल में दुआओं का एक मजमुआ, बहुत ही आसान है, और उसमें अक्सर जितनी भी दुआएं ये गुजरी हैं, ये दुआएं उसके अंदर मौजूद हैं।
आदमी एक मंजिल रोजाना का मामूल बना ले, हफ्ते से लेकर जुमे तक सात मंजिलों पर हजरत ने उसे तकसीम फरमाया है, तो एक मंजिल में कोई ज्यादा वक्त नहीं लगता। एक मंजिल की पाबंदी होनी चाहिए कि रोजाना एक मंजिल पढ़ ले, कुछ कुरान मजीद की तिलावत कर ले, सूरह यासीन का मामूल रख के कलमा तैयब होना चाहिए। खवातीन के लिए तीसरे कलमे का विर्द है कि कम से कम 300 मरतबा रोजाना तीसरे कलमे का विर्द रखे। फिर इसी तरह से मंजिल की पाबंदी है कि मंजिल ऐसी आयात का एक मजमुआ है कि जिसमें उन आयात को जमा किया गया है कि जिसके जरिए से हिफाजत होती है, और ये एक मुजर्रबात में से है, बुजुर्गों के मुजर्रबात हैं, उनके तजर्बात का ये नचोड़ है, जैसे अतिब्बा के तजर्बात का नचोड़ उनके मुजर्रबात कहलाते हैं, तो इसी तरह से अल्लाह वालों के तजर्बात का जो नचोड़ है तो ये उनके मुजर्रबात में से मंजिल है। उसे भी अपने मामूल में रखना चाहिए कि आदमी सुबह पढ़ ले या रात सोने से पहले पढ़ ले, ताकि एक हिफाजत के हिसार के अंदर वो आ जाए, और फिर खुद अब पढ़कर अपने ऊपर दम करना चाहिए, अपने छोटे छोटे बच्चों पर दम करना चाहिए ताकि बच्चों की भी हिफाजत रहे। और यहां तक हदीस में आता है कि शाम के वक्त शैतान के फैलने का वक्त होता है, जैसे ये गुरूब आफ्ताब का वक्त है, तो इस वक्त में छोटे बच्चों को बाहर नहीं निकालना चाहिए, ये वक्त शयातीन के फैलने का होता है, उस वक्त में बच्चों को घर। तो इस तरह से जब आदमी हिफाजत करता है तो बहुत सी चीजों के शर से, फितने से बचा रहता है। अल्लाह ताला से दुआ भी करनी चाहिए कि अल्लाह ताला हर किस्म के शुरूर से, फितन से हिफाजत फरमाए। लेकिन ये बात याद रखनी चाहिए कि हिफाजत करने वाली जात अगर है वो अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात है, और उसी का वास्ता वसीला और उसी से रुजू करना चाहिए। गैरुल्लाह से कभी मदद नहीं मांगनी चाहिए, और कोई ऐसा तरीका जिसमें शिर्क हो उससे हमेशा बचना चाहिए, क्योंकि शिर्क ऐसा एक गुनाह है कि जो अल्लाह कभी माफ नहीं करेगा। अल्लाह हर गुनाह को माफ कर देगा, लेकिन शिर्क के गुनाह को अल्लाह माफ नहीं करेगा। तो इसलिए कभी अल्लाह के गैर के दर पे नहीं जाना चाहिए। हर मुश्किल, हर परेशानी में रुजू अगर करना है तो अल्लाह से रुजू करना चाहिए। अल्लाह ही हाजत रवा है, अल्लाह ही मुश्किल कुशा है। और परेशानियों के हुजूम में भी मुमकिन है, इंसान है, परेशानी आती है, लेकिन परेशानियों के हुजूम में कभी ये नहीं सोचना चाहिए कि फलाने बंदिश कर दी, फलाने ऐसा कर दिया, फलाने वैसा कर दिया, बल्कि अपनी सोच और फिक्र को मस्बत रखना चाहिए, उसे मनफी नहीं करना चाहिए। आज तो छींक आती है, कहते किसी ने कुछ कर दिया, दो दिन दुकानदारी ना हो तो किसी ने कुछ कर दिया। यानी एक ऐसी एक अकीदे की कमजोरी है कि मामूली मामूली बातों के अंदर बस जहन इस तरफ जाता है जी किसी ने कुछ कर दिया, और फिर उसके हल के लिए खुद कुछ करना नहीं चाहते। भाई जिसकी लड़ाई है उसे खुद अपनी लड़ाई लड़नी होगी, उसे खुद अपनी हिफाजत के लिए अपने को मुसल्ला करना होगा, और औरात से, वजाइब से, तिलावत से, नेकी से, पाक रहकर, नापाकी से बचकर, देखो किस तरह से हिफाजत होती है। लेकिन कोई आदमी खुद तो कोशिश ना करे और ये चाहे कि किसी के तावीज से मेरा काम बन जाए, तो याद रखिए कि ऐसे तावीजों से काम बनने वाला नहीं। असल चीज इंसान का अपना अमल होता है, उसके दिल की सच्चाई होती है। जब अमल भी दुरुस्त हो, दिल के अंदर सच्चाई भी हो, बस उस दिल की सच्चाई के ऊपर अल्लाह ताला की मदद आती है, और वो यकीन, वो सच्चाई दिल के अंदर होती है। अल्लाह हमारे जाहिर को नहीं देखता, अल्लाह हमारे दिल को देखता है कि इसके दिल में कितनी सच्चाई है, बस उस पर अल्लाह का फजल मुतवज्जे होता है। तो अल्लाह ताला से दुआ भी करनी चाहिए कि अल्लाह हर किस्म के शुरूर से, फितन से अल्लाह हिफाजत फरमाए, और हमें अल्लाह नेकी वाली, ताअत वाली जिंदगी फरमाए। ये किसी ने पर्चा भेजा है कि मिट्टी वाला कब्र पर मिट्टी डाल गया था। अब ये ख्वाब है या हकीकत है? अगर ख्वाब है तो इसकी कोई हकीकत नहीं है, लेकिन इसमें ये लिखा नहीं है। और साथ में ये भी पूछा है कि इसकी ताबीर क्या है। ताबीर ये है कि इस्तिग़फ़ार किया जाए और उस मर खबर वाले के हक में दुआ की जाए, दुआए मग़फ़िरत की जाए, उसके लिए ईसाल सवाब किया जाए। अल्लाह ताला हमारी खबरों को जन्नत का बाग बना। अल्हम्दुलिल्लाह आलमीन वल आख़िरतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाई वल मुरसलीन। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला
आली सैयदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लम रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना व क़िना अज़ाबन नार रब्बना अतमिम लना नूरना व अग़फिर लना इन्नका अला कुल्ली शैइन क़दीर ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم فاطر السماوات والأرض فاطر السماوات والأرض أنت ولينا في الدنيا والآخرة أنت ولينا في الدنيا والآخرة توفنا مسلما والحقنا بالصالحين توفنا مسلما والحقنا بالصالحين يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا الله ہمارے گناہوں کو معاف فرما یا اللہ ہماری خطایا سے درگزر فرما یا اللہ اپنی محبت معرفت عطا فرما اپنی رضا والی زندگی نصیب فرما اپنے رضا والے کاموں کی یا اللہ توفیق عطا فرما اپنی مرضیات پہ چلنا یا اللہ آسان فرما نامرضیات سے یا اللہ ہماری حفاظت فرما یا اللہ ظاہری باطنی ہر قسمی ترقیات عطا فرما یا اللہ ہمیں مسنون اعمال کا مسنون اذکار کا اہتمام کرنے والا بنا اپنی یاد سے اپنے ذکر سے ہمیں انس عطا فرما اپنے اغیار سے ہمارے دلوں کو خالی فرما یا اللہ اپنے ذکر سے ذکر کے انوار سے ہمارے قلوب کو منور فرما اپنی محبت سے معرفت سے دلوں کو لبریز فرما کثرت ذکر دوام طاعت کی یا اللہ توفیق عطا فرما ہر نیکی ہر طاعت کی رغبت ہمارے دلوں میں پیدا فرما ہر گناہ کی نفرت دلوں میں پیدا فرما گناہ سے بچنا بھی آسان فرما یا اللہ نیکی کا کرنا بھی آسان فرما ہمارے گھروں کے ماحول کو جنت نشاں بنا ہمارے گھروں کو اپنی یاد سے اپنے ذکر سے آباد فرما تلاوت قرآن سے آباد فرما ہر قسم کے فسق و فجور سے گانے باجے موسیقی کی لعنت سے ہمارے گھروں کی حفاظت فرما ہمارے دلوں کی حفاظت فرما ہمارے گھروں میں برکتوں کا نزول فرما انوار اور برکات کا نزول فرما ہمارے دلوں پر انوار اور برکات کا نزول فرما اے اللہ سب کی زندگیوں میں سکون اور راحت عطا فرما برکتیں عطا فرما نعمتیں عطا فرما راحتیں عطا فرما یا اللہ ہر غم کو دکھ کو پریشانی کو دور فرما سب کے دلوں کے نیک ارادوں کو تمناؤں کو پورا فرما سب کی حاجات کو پورا فرما مشکلات کو آسان فرما سب کے رزق اور اعمال میں برکتیں عطا فرما کبھی کسی کو مخلوق کا محتاج نہ بنا ہمیشہ اپنے در کا سائل اور بھکاری بنا اپنے در کا منگتا اور سوالی بنا یا اللہ اپنے غیر سے ہماری امیدوں کو قطع فرما اپنی ذات عالی کا یقین ہمارے دلوں میں پیدا فرما یا اللہ ہر حاسد کے حسد سے بچا ہر ساحر کے سحر سے بچا ہر بدناظر کی نظر بد سے بچا ہر بدخواہ کی بدخواہی سے بچا یا اللہ ہر فتین کے فتنے سے بچا شریر انسانوں کے شر سے بچا شریر جنات کے شر سے بچا ہر قسم کے شرور سے یا اللہ حفاظت فرما ہر جانب سے حفاظت فرما یا اللہ ہم کمزور ضعیف ہیں اے اللہ اپنی حفاظت نہیں کر سکتے اے اللہ تو ہی حافظ و محافظ ہے اے اللہ تو ہماری جان کی مال کی اولاد کی گھر بار کی عزت آبرو کی یا اللہ ہر ہر نعمت کی حفاظت فرما ہر ہر نعمت میں برکت اور ترقی عطا فرما ہم عطا میں بھی تیرے محتاج ہیں بقا میں بھی تیرے محتاج ہیں اے اللہ تو اپنی حفاظت میں لے لے اپنی حفاظت کے حصار میں ہمیں لے لے ہر قسم کے شرور اور فتن سے یا اللہ ہمیں بچا لے یا اللہ جو بھی خواتین تشریف لاتی ہیں ان کے آنے کو قبول فرما قدم قدم پر اپنی نصرت اور معیت نصیب فرما گھروں
दोनों के माहौल को जंदा दिशा बना, आपस में मोहब्बतें उल्फतें पैदा फरमा, नफरत को अदावत को या अल्लाह दूर फरमा, बड़ों का इकराम करने वाला बना, छोटों पर शफकत करने वाला बना, खल्के खुदा से दरगुजर करने वाला बना, अच्छे अखलाक का हामिल बना, अच्छे किरदार और अच्छी गुफ्तार का हामिल बना, मोहब्बतें बांटने वाला बना, नफरतें मिटाने वाला बना, सबकी औलादों को नेक सालेह बना, आंखों की ठंडक बना, वालिदैन के लिए या अल्लाह सदका जारिया बना, वालिदैन को औलाद की खुशियां देखना नसीब फरमा, सबका मुस्तकबिल या अल्लाह ताबनाक बना, या अल्लाह हमें दीन दुनिया आखिरत की हर भलाई अता फरमा, आफियत दारैन अता फरमा। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नक अंतस समीउल अलीम, व तुब अलैना इन्नक अंतत तव्वाबुर रहीम, व जज़ल्लाहु अन्ना मुहम्मदन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मा हुवा अहलु, व सल्लल्लाहु तआला व सल्लम अला नबियिल करीम, आमीन या रब्बल आलमीन। الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها